कर्णाटक रु 4टी राज्य को ओडिशा समेत 4टी राज्य को कफ सिरप किछि आसीथिला एवं जेउथरे देखिबे मध्य प्रदेश रे गोटे घटना घटला पाखापाखि 10 रु 11 जन शिशुंकर मृत्युवरण खबर पहुंचला तापर केंद्र सरकार को तत्परता सहकार नेकरी जो जो जगह को कफ सिरप जाइछि से जगह को अलर्ट करथिले एवं ता सहित गोटे एडवाइजरी मध्य जारी कराइछि केंद्र सरकार पक्षरु समस्त राज्य को जे 2 वर्षर तल को जो शिशु मैंने रही सेमानंकु कोउ टाइप रो कफ सिरप दिया जिवो कोउटा दिया जिवो नाही एवं सेमानंकु जदि कफ सिरप दिया जिवो ताहले केमि दिया जिवो एनी विस्तृत गोटे गाइडलाइन जारी कराइछि केंद्र सरकार पक्षरु समस्त राज्य मानकु एवं सेतरे स्पष्ट भाव कुहा जाइछि जे डाक्टर बिना परामर्श बिना कौन भी शिशु को कफ सिरप दिया जिवो नाही जो मान बयस 2 वर्ष कम एवं यही घटना को लेकर राज्य सरकार राज्य ड्रग्स कंट्रोल विभाग एक्शन मोड को आसी ओडिशा को जेहेतु किसी सैंपल आसला से कफ सिरप 130 टी कफ सिरप बटल बा सैंपल आसला ओडिशा को ओडिशार बरगढ़ जिला को आसला तो ताकू सीज कराए जबत करा जायकरी लैब को पठा जायछि एवं जहाँ रिटेलर पाखे पहुंची ना एक ड्रग्स कंट्रोलर स्पष्ट कहते जे मार्केट को जो आसीला कफ सिरप गुड़ा जो गुड़िक खाई पिला मृत्युवरण कर ओडिशार मार्केट को जाई नाही अर्थात जोटी थिला सेठू ताको सीज कर लैब को पठाई सहित आउ गोटे कथा कह जाउछि जे आपण माने जतबळे जाउछंती कफ सिरप पई छोट पिला पई से सब डाक्टर परामर्श लेके जातु बिना परामर्श पिला को आनी कौन कफ सिरप दियंतु नाही एवं पैनिक होत नाही बर्तमान सिचुएशन एमिति अछि पैनिक होत नाही एवं ड्रग्स कंट्रोल विभाग संपूर्ण नजर रखि घटना पर चढ़ाऊ वर्तमान जारी रही सहित आज समस्त ड्रगिस्ट एवं जो एसोसिएशन रही मेडिसिन ड्रगिस्ट एसोसिएशन से डाकिक आज बैठक नहीं ड्रग्स कंट्रोलर और चेतावनी देखते आग को आप चढ़ा को जोरदार करूँ टास्क फोर्स गठन कर सहित जो रिटेलर मैंने रही जो मैंने मैन्युफैक्चरिंग कंपनी मैंने रही से डाकिक आलोचना कराई घटना पर पूरा नजर रखु जमी आउ कौन डुप्लिकेट कफ सिरप विषाक्त कफ सिरप जहाँ खाइले पिला मृत्युवरण करेंगे से कफ सिरप ओडिशा को न पसे से ध्यान रखा नजर रखा कहुई। ओके बहुत बहुत धन्यवाद देवज्योति आपण समस्त सूचना नजर रखापी कहुई आलोचना जारी रही राज्य सरकार सतर्कित अच्छा एने जो भी एभली भाव में विषाक्त कफ सिरप किंबा किछि रही ताहले ताकू किभली इंटैक्ट न करंतु साधारण जनता तापरे मध्य गुरुत्व दिया जाउछि एवं डाक्टरक परामर्श नहीं केते परिमाण रो कफ सिरप केते पिला वर्षर पिला को दिया जिवो से नहीं सतर्क करा जाइछि। जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।